आप हमारे साथ वीडियो के अंत तक जुड़े रहे दोस्तों। मैं भी सारे टॉय आपको दिखाऊंगा कि जो भी दोस्तों निकले हैं उनकी असेंबलिंग क्या है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मुझे लग रहा है दोस्तों हमारे एक पॉपिट निकल गया है, एक इसमें भटकती आत्मा स्नैक्स में दोस्तों। ये देखिए एक पॉपिट है दोस्तों, इसके स्नैक्स दोस्तों छोटी छोटी वाली रिंग है गोल गोल। पॉपिट को देख लेते हैं, रेट रखते हैं साइड में अपनी। ये दोस्तों है हमारा पॉपिट, पिकाचू वाला पॉपिट है दोस्तों, ये पिकाचू वाला देख सकते हैं।